नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर नवीन कुमार। आज हम ऐसी मेडिसिन के बारे में बात करेंगे जो ड्राई कफ पे बहुत ज़्यादा इफ़ेक्टिव है। उस मेडिसिन का क्या नाम है? उस मेडिसिन का नाम है ड्रोसेरा रोटिडिफोलियम। ये मेडिसिन ड्राई कफ पे बहुत ज़्यादा इफ़ेक्टिव है। इस मेडिसिन के क्या सिम्टम होते हैं जो हमें पेशेंट के अंदर सिम्टम मिलने चाहिए? इस मेडिसिन का पहला सिम्टम ये होता है कि इस मेडिसिन को कफ मोस्टली रात के टाइम पे बहुत ज़्यादा मिलेगी। बेड पे जाएगा, उस टाइम पे बहुत ज़्यादा कफ होगी। दूसरा क्या होता है, पेशेंट को इतनी ज़्यादा कफ होती है कि वो अपने खाँसते-खाँसते चेस्ट पे हाथ लगा लेता है, चेस्ट को पकड़ लेता है। छाती के अंदर खिंचाव बढ़ेगा, गले के अंदर इरिटेशन होगी, लॉस ऑफ वॉइस होगी, हुकिंग कफ होगी। उसके लिए होम्योपैथी मेडिसिन बहुत ज़्यादा इफ़ेक्टिव है। इसकी कुल 2 बूँद सुबह, 2 बूँद शाम को लेने से ही आपकी ड्राई कफ खत्म हो जाएगी, समाप्त हो जाएगी।